हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाकर सब समाचार पाएं। नमस्कार दर्शक मित्रों, आप देख रहे हैं वात्सल्य न्यूज महाराष्ट्र। न्यूज 18 के एंकर अमीश देवगन के खिलाफ उठ रही है आवाज। आपत्तिजनक शब्दों का किया इस्तेमाल। बता दें कि न्यूज 18 के एंकर अमीश देवगन ने अपने शो आर पार में कहा है कि लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले। यह चिश्ती और कोई नहीं बल्कि हिंदुस्तान के राजा अजमेर नगरी के औलिया हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं। न्यूज 18 के एंकर अमीश देवगन ने हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को लुटेरा चिश्ती बोलकर देश में दंगा फैलाने वाले शब्दों का इस्तेमाल किया। यहाँ इस दरगाह में सभी राजनीतिक पार्टियों की चादर पेश की जाती है, यहाँ तक कि देश के प्रधानमंत्री की तरफ से भी चादर पेश की जाती है, चाहे वह प्रधानमंत्री किसी भी पार्टी के हों। इस समय देश के कोने कोने से न्यूज 18 के एंकर अमीश देवगन गिरफ्तारी को लेकर FIR दर्ज करवाई गई है। इस दरगाह में दुनिया भर से लाखों श्रद्धालु यहां आते हैं और भारत देश के हिंदू मुस्लिम सभी धर्मों के लोग यहां इस दर में आते हैं और अपनी मन्नतें पूरी करते हैं। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ख्वाजा गरीब नवाज को चिती लुटेरा कहने वाले गुस्ताख अमीश देवगन को उसके अंजाम तक पहुंचाना जरूरी है। प्रशासन से एक ही विनती है कि जल्द से जल्द अमीश देवगन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। संवाददाता शोएब म्यानुन की रिपोर्ट। नहीं होता के बाद होता है। दीन की लाइफ को देखते हुए लोगों ने इस्लाम को लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले। बात हम बिल्कुल ही फखरिया कहते हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती गरीब नवाज ने जब हिंदुस्तान आए तो बहुत सारे हिंदुस्तानियों ने इस्लाम से मुतासिर होकर मोइनुद्दीन का अमल देखकर उनकी जिंदगी को देखकर इस्लाम कबूल किया। आप डोनाल्ड ट्रंप से मुखातिब होकर क्या आपकी आया नहीं होता के बाद होता है। दीन की लाइफ को देखते हुए लोगों ने इस्लाम को लुटेरा चिश्ती आया उसके बाद धर्म बदले। बात हम बिल्कुल ही फखरिया कहते हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती गरीब नवाज ने जब हिंदुस्तान आए तो बहुत सारे हिंदुस्तानियों ने इस्लाम से मुतासिर होकर मोइनुद्दीन का अमल देखकर उनकी जिंदगी को देखकर इस्लाम कबूल किया। आप डोनाल्ड ट्रंप से मुखातिब होकर क्या